क्या आपने कभी कल्पना की है कि 100 या 150 वर्ष पहले टेलीफोन की घंटी की धुनी कैसी होती थी? वर्ष 1876 में जब पहली बार टेलीफोन का आविष्कार हुआ, तब संपर्क का माध्यम केवल साधारण घंटी की आवाज थी। और आज के आधुनिक समय में हमारे फोन में मधुर और डिजिटल रिंगटोन सुनाई देती हैं। इस वीडियो में आप सुनने वाले हैं टेलीफोन ध्वनियों का पूरा सफर। पिछले 150 वर्षों में रिंगटोन कैसे बदली, कैसे विकसित हुई और कैसे साधारण ध्वनि से संगीत में परिवर्तित हो गईं। कुछ आवाजें आपको आश्चर्यचकित कर देंगी, कुछ आपको पुराने समय की मधुर स्मृतियों में ले जाएंगी और कुछ ध्वनियां ऐसी होंगी जिन्हें आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। इसलिए वीडियो अंत तक अवश्य देखें, क्योंकि अंतिम ध्वनि आज भी पूरी दुनिया में सबसे प्रसिद्ध और ऐतिहासिक मानी जाती है। आइए ध्वनियों के माध्यम से इस अद्भुत यात्रा की शुरुआत करते हैं।
है।